इस खेत की जुताई होने वाली है थोड़ी देर में, अभी हम आपको दिखाने वाले हैं। और ये है ट्रैक्टर, सामने ये खड़ा हुआ है इंडिया का नंबर 1 ट्रैक्टर स्वराज। तो आप ये देख सकते हैं, आप ये देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर है, इंडिया का नंबर 1 ट्रैक्टर है ये स्वराज। आप ये देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा काम करता है ये ट्रैक्टर, काफ़ी बिकना वाला ट्रैक्टर है ये। और आप ये देख सकते हैं, इसकी आवाज़ भी काफ़ी अच्छी है। दोस्तों अगली वीडियो जो है हम आपको लाएंगे सोनालिका DI 750 सिकंदर सीरीज़ का जो ट्रैक्टर है उसका हम आपको डेमो दिखाएंगे, वो भी हैरो पर चलाकर। और अगली वीडियो को इंतजार कीजिए दोस्तों। इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को आगे बढ़ाइए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।